कैसे हो आप सभी लोग। मेरा नाम है प्रिंस। मुझे कल था मेरा बर्थडे और मुझे मिले थे ये फेबर कासल के कनेक्टर पेन। तो ये कुछ इस टाइप से दिखते हैं। इसके अंदर 25 शेड्स हैं और मैं इसको यूज़ करने वाला हूँ। देखते हैं कि कैसे है ये। और मेरे पास अल्कोहल मार्कर का भी है, देख सकते हो। ये वाला कहाँ गया? हाँ, ये वाला सेट है। ये 200 रुपये का है, बट मैं इनको यूज़ नहीं कर रहा हूँ। मेरा मन तो बहुत कर रहा है लेकिन मैं इनको यूज़ नहीं करने वाला हूँ। मैं स्केच कर इस वाले ड्राइंग को कलरिंग करने वाला हूँ। तो जो मतलब ये अभी ना पूरा स्केच नहीं है, इसको मैं उधर रख देता हूँ। ये बार बार नीचे गिर चुका था, तो ये वाला पूरा स्केच नहीं है। मैं अभी इस वाले इरेजर से मतलब इसको लाइट करके इस कैमलिन की HB पेंसिल से इसको मतलब पूरा शेड करूँगा। और हाँ, आपने एक चीज़ नोटिस की, ये जो निडेबल इरेजर है वो भी फेबर कासल का है। मेरे पास कलरिंग का फेबर, तो मैं लाइट कर लेता हूँ और आप देखो थोड़ी वो टाइम लैप्स। तो देख टाइम लैप्स ख़त्म हो चुका है। मैं अभी यूज़ कर रहा हूँ स्किन टोन मार्कर का, लेकिन मैं पहले इसको थोड़ा इरेज कर देता हूँ, क्योंकि जो ग्रेफाइट होता है वो वाटर बेस्ड होते हैं ये मार्कर। अल्कोहल बेस्ड में तो कुछ ही दिक्कत नहीं होती, लेकिन इनमें होती है, ये मिक्स हो जाते हैं। तो अब थोड़ी देर में आप देखने वाले हो वापस टाइम लैप्स। एक बार
आप में से बहुत सारे बंदे सोच रहे होंगे कि मैं पेंसिल कलर क्यों यूज़ कर रहा हूँ। मैं पेंसिल कलर इसलिए यूज़ कर रहा हूँ क्योंकि जो देख सकते हैं आप ध्यान से कि पैचेस बहुत ज़्यादा आ रहे हैं, इसलिए मैं पेंसिल कलर का यूज़ कर रहा हूँ। इससे देख सकते हो मैंने भी ये देख सकते हो, ये साइड बाय साइड आप खुद ही देख सकते हो कि इसमें कितने ज़्यादा पैचेस आ रहे हैं। और मैं तो सोच रहा हूँ कि मैं इसको पूरी कंप्लीट ही ना करूँ, क्योंकि अगर मैं देख सकते हो कि इसमें ओवरऑल ना स्किन टोन ही है, तो मेरा तो मन कर रहा है कि ना देख सकते हो मैं ओवरऑल इसका स्किन टोन नहीं है, तो मेरा मन कर रहा है कि देखो मैं अगर पूरे में स्किन टोन करूँगा तो ये ड्राइंग भी ख़राब हो सकती नहीं, मतलब होएगी ही। मेरी एक बेफालतू में ड्राइंग ख़राब हो गई, इससे बढ़िया मैं इनकम्प्लीट ही छोड़ देता हूँ इसको। और अभी देख सकते हो मेरे को बहुत ज़्यादा प्रेशर के साथ तो